हे फूडीज, आज हम गए थे मॉल के सामने वाले स्टॉल पर मोमोज खाने। तो हम दोनों ने ऑर्डर किए थे पनीर मोमोज, बट पनीर मोमोज खत्म हो चुके थे। तो फिर मैंने ऑर्डर किए थे चिकन मोमोज हाफ प्लेट और इसने ऑर्डर किए थे वेज प्लेट फुल। तो जब चिकन मोमोज खाए ठंड में, यार इतने टेस्टी लग रहे थे ना, लिटरली इतने टेस्टी लग रहे थे, बहुत ज्यादा। थोड़ा सा नमक कम था, ऊपर से उन्होंने मसाला डाल के नहीं दिया, बट कोई नहीं यार, बहुत मजा आ रहा था। चिकन मोमोज की ना बात ही अलग है ठंड के मौसम में। तो जब ये चिकन मोमोज के मजे ले रही थी, तब मैं खा रही थी अपने गर्मा गर्म वेज मोमोज, मस्त चटनी से लगा के मजा आ गया था। मेरे मोमोज का प्राइस था 50 रुपीज और इसके हाफ प्लेट चिकन मोमोज का प्राइस था 40 रुपीज। हाँ, नमक की कमी हम दोनों को खली, पर आपको मोमोज कैसे लगते हैं कमेंट बॉक्स में बताओ फूडीज। ओके, बाय बाय।